मर्दाना ताकत और तवानाई को बढ़ाने के लिए रोज़ाना 1 कप अनार का जूस पिएं। मर्दाना ताकत में इजाफ़ा हो जाएगा। एक पका हुआ केला 1 चम्मच शहद के साथ खाएं। मर्दाना ताकत और जिनसी ख्वाहिश में इजाफ़ा करता है। लहसुन में ऐसे मुरक्कबात होते हैं जो खून के बहाव को बेहतर बनाते हैं और सोजिश को कम करते हैं, जो जिनसी फ़ाल को बेहतर बनाने में मदद करते हैं। प्याज एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर होते हैं और ये सोजिश को कम करने और खून के बहाव को बेहतर बनाने में मदद करते हैं। मर्दाना ताकत के लिए उसका आयल नफ्स की मालिश के तौर पर भी इस्तेमाल किया जाता है। सूजन और दर्द को कम करने के लिए 1 चम्मच हल्दी पाउडर को गर्म पानी में मिलाकर मरीज को पिला दें, जल्द आराम आ जाएगा। 1 अदद ताज़ा अदरक चबाएं, हाजमे में मदद और मतली को दूर करती है। क़ुव्वत मुदाफ़ियत बढ़ाने के लिए रोज़ाना 1 कप गर्म पानी में 1 चम्मच ज़ीरा पाउडर के साथ पिएं। 1 चम्मच धनिया पाउडर पानी में मिलाकर लगाएं ताकि मुहासों और स्याह धब्बों को कम किया जा सके। 2 खाने के चम्मच नारियल के तेल में 1 चम्मच मेथी का पाउडर शामिल करके सर की मालिश करें। रात भर छोड़ दें और सुबह अच्छे शैम्पू के साथ धो डालें। जल्द पर 1 चम्मच एलोवेरा जेल लगाएं ताकि सोजिश को कम किया जा सके और जलने को सुकून मिले। तनाव और इज़्तिराब को कम करने के लिए 1 चम्मच तुलसी के पत्ते दिन में 3 बार चबाएं। 1 चम्मच लहसुन का पेस्ट दिन में 3 बार खाएं ताकि भीड़ को दूर किया जा सके और इन्फेक्शन से लड़ें। मुहासों और स्याह धब्बों को कम करने के लिए 1 चम्मच नीम का पाउडर पानी में मिलाकर लगाएं। 1 चम्मच अर्क गुलाब के पानी में ग्लिसरीन मिलाकर जल्द को टून और मॉइस्चराइज करें। खून में शुगर को कंट्रोल करने के लिए रोज़ाना 1 कप गर्म पानी में 1 चम्मच दालचीनी पाउडर मिलाकर पिएं। खाने के बाद 1 चम्मच इलायची चबाएं ताकि हाजमे में मदद मिल सके। मुंह और गले को ठंडा करने के लिए 1 अदद ताज़ा पुदीने के पत्ते चबाएं। पोटाशियम की सतह और तवानाई को बढ़ाने के लिए रोज़ाना 1 पका हुआ केला खाएं। बालों को परवरिश और नमी बख्शने के लिए 2 खाने के चम्मच नारियल के तेल की मालिश करें। विटामिन सी की सतह को बढ़ाने के लिए रोज़ाना 1 कप गर्म पानी में 1 चम्मच नींबू के रस के साथ पिएं। गले की खराश को दूर करने और खांसी को दूर करने के लिए नीम गर्म पानी में 1 चम्मच शहद मिलाकर पिएं। जल्द की जलन को दूर करने और पुरसकून करने के लिए 1 चम्मच दलिया को पानी में मिलाकर लगाएं। यादाश्त और तवज्जो को बेहतर बनाने के लिए रोज़मेरी के पत्ते 1 चम्मच दिन में 3 बार चबाएं। आराम और नींद को फ़रोग़ देने के लिए सोने से पहले 1 कप गर्म दूध 1 चम्मच कैमोमाइल पाउडर के साथ पी लें। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगे तो वीडियो को ज़रूर लाइक कर दें। चैनल पर अगर पहली बार आए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दें ताकि मेरी आने वाली हर नई वीडियो सबसे पहले आपको मिले। तो इजाज़त चाहता हूँ, नेक्स्ट वीडियो के साथ फिर मिलेंगे। अल्लाह हाफ़िज़।